Hello students, I am Rajesh Sharma from Rajesh Sharma classes. Today we study a lesson in English for students of class 9th. The name of the chapter is My Childhood. It is written by APJ Abdul Kalam. This is an extract from his book Wings of Fire. Wings of Fire is his biography, and this chapter, My Childhood, talks about the childhood of APJ Abdul Kalam. We all know him. He was a president of India and he was a great scientist also. I was born into a middle class Tamil family in the island town of Rameshwaram in the erstwhile Madras state. Yes, now here who's speaking? Now here APJ Abdul Kalam. He was born in middle class family. यहाँ पर ये बता रहे हैं कि वो एक मिडिल क्लास फैमिली में, मध्य वर्ग की फैमिली में, परिवार में पैदा हुए थे और उनके जो जहाँ पर वो पैदा हुए थे उस जगह का नाम रामेश्वरम था. Erstwhile means here former, यानी कि जो उसका पहले नाम, आज हम किस नाम से जानते हैं उसको? तमिलनाडु. और तमिलनाडु से पहले उसका क्या नाम होता था? मद्रास. My father, Jainuddin, had neither much formal education nor much wealth. यहाँ पर जो है APJ Abdul Kalam was introducing his father. What is father name? जैनुलब्दीन. यानी कि यहाँ पर उनके बारे में वो बता रहे हैं APJ अब्दुल कलाम कि ऐसी कोई ज़्यादा हायर एजुकेशन नहीं है उनके फादर की और ज़्यादा कोई वेल्थ यानी कि जो मनी है, ज़्यादा जो पैसा है वो भी नहीं है. Despite this disadvantage, he possessed great innate wisdom and a true generosity of spirit. What is the meaning of innate means here? Inborn, natural. यानी कि सब इतना सब कुछ होने के बावजूद भी उनके पास ज्यादा पैसा नहीं है, हायर एजुकेशन नहीं है, but his father had some other qualities. वो क्या qualities है? Innate यानी कि जो एक wisdom, natural wisdom. He was very wise. यानी कि बहुत ज्यादा वो क्या है? समझदार हैं, बुद्धिमान हैं. एंड अ ट्रू जेन्योसिटी ऑफ स्पिरिट मीन्स हियर काइंडनेस, यानी कि बहुत ज्यादा दयालु है एंड हेल्पफुल नेचर के हैं. कौन है? APJ अब्दुल कलाम के फादर. He had an idle helpmate in my mother Ashiyama. मीन्स हियर अब यहाँ पर इंट्रोड्यूस कर रहे हैं APJ अब्दुल कलाम अपनी मदर को. उनकी मदर का नाम है आशियामा. आइडल हेल्पमेट मीन्स हियर यानी कि जो चीज जैसी होती है और वो वैसे ही बिल्कुल आपको नजर आ रही है, यानी कि यहां पर उसको एक काइंड नेचर, एक सपोर्टेड या सपोर्ट करने वाले नेचर का बताया गया उसकी मदर को. आई डू नॉट रिकॉल द एग्जैक्ट नंबर ऑफ पीपल शी फेड एवरी डे. यानी कि मैं एक एग्जैक्ट नंबर नहीं बता सकता कि रोजाना जो मेरी मदर है वो लोगों को खाना खिलाती थी. फेड मीन्स हियर खाना खिलाना. But I'm quite certain that far more outsiders ate with us than all the members of our own family put together. यानी कि हमारे पूरे फैमिली मेंबर्स को अगर हम कैलकुलेट भी कर दें, पूरों को सबको हम मेंबर्स को जोड़ भी लें, उनसे कई गुना ज्यादा स्ट्रेंजर्स को, लोगों को, आउटसाइडर्स को मेरी मदर डेली खाना खिलाती थी. I was one of many children, a short boy with rather undistinguished looks, born to tall and handsome parents. Now, what is the meaning of here? Undistinguished means ordinary or common. तो यहाँ पर APJ अब्दुल कलाम बोल रहे हैं कि मैं बहुत सारे ब्रदर सिस्टर्स में से मैं एक था.
मैनी चिल्ड्रन मीन्स हियर बहुत सारे सिबलिंग्स और भी थे, यानी कि और उनके ब्रदर सिस्टर्स थे। अ शॉर्ट बॉय, अब ये अपना डिस्क्रिप्शंस बता रहे हैं यहाँ पर अपने बारे में कि मैं हाइट में थोड़ा छोटा था। विथ रादर, और क्या बता रहे हैं अपने को, मैं एक ऑर्डिनरी कॉमन लुक थे, मेरे ऑर्डिनरी लुक्स का था, कोई एक्सेप्शनल्स, कोई स्पेशल है, कोई एक्स्ट्रा लुक्स नहीं थे। बोर्न टू टॉल एंड हैंडसम पेरेंट्स, और जो मेरे पेरेंट्स थे यानी कि वो टॉल और वो काफी हैंडसम थे। We lived in our ancestral house which was built in the middle of the 19th century. Ancestral house means here पुश्तैनी घर, यानी कि यहाँ पर आप पिक में देख सकते हैं कि इनका जो पुश्तैनी घर कैसा था और ये कब बना था, इन द मिडल ऑफ द 19th century में। It was a fairly large पक्का house. Now what is the meaning of पक्का house? Which is made up of brick, limestone and cement, यानी कि इससे बना हुआ एक ये प्रॉपर घर बना हुआ था। Yes, on the Moss Street in रामेश्वरम, तो जैसे आपको पता चल रहा है कि मॉस स्ट्रीट के रामेश्वरम में ये घर बना हुआ था। आप पिक चेक कर सकते हैं कि फर्स्ट जो है वो आप इनका एंसेस्ट्रल हाउस जो पुश्तैनी घर है उसको रेनोवेट करके अब इन्होंने इसको ऐसे पक्का हाउस में कन्वर्ट कर दिया है। My austere father used to avoid all inessential comforts and luxuries. Now here what is the meaning of austere? Simple, strict and severe. तो यहाँ पर जो है उसके जो फादर है एपीजे अब्दुल कलाम के, उनकी एक और क्वालिटी बता रहे हैं कि ये बहुत ज़्यादा सिंपल थे और स्ट्रिक्ट भी थे साथ साथ, और वो जो ज़रूरत की चीज़ें थी बस उसको ही वो चाहते थे कि फालतू का कोई खर्चा या फालतू की चीज़ें जो है कोई यूज़ ना करे, उसको अवॉइड करे। अवॉइड मतलब उसको उससे दूर रहे। However, all necessities were provided for in terms of food, medicine और clothes. लेकिन उसके जो फादर थे उन्होंने पूरी जो नेसेसरी यानी कि जो जरूरत की चीज़ें थी वो सारी की सारी उनको प्रोवाइड करा रखी थी, जैसे कि फूड, मेडिसिन और क्लोथ्स, मतलब ये फुल फैसिलिटीज उन्होंने बच्चों को दे रखी थी। In fact, I would say mine was a very secure childhood, both materially and emotionally. It is a very important line. ये बहुत ही important line है। इसमें जो बताया गया है वो क्या बताया गया है, दोनों चीजें, both materially means here refers to the which one? Refers to the things से जो related है, for example food, medicines, clothes, and emotionally is refers to the love and affection, feelings. तो जो ये चीजें, दोनों ही चीजें उनको पूरी तरीके से फैसिलिटीज दी जाती थी और वहां पर वो क्या फील करते थे, फील वेरी सेफ, सिक्योर चाइल्डहुड मानते थे एपीजे अब्दुल कलाम। The Second World War broke out in 1939 when I was 8 years old. तो यहाँ पर वो बता रहे हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो जाता है 1939 में जब वो 8 साल के थे। इसका मतलब he was born in 1931. For reasons I have never been able to understand, a sudden demand for tamarind seeds erupted in the market. यानी कि यहाँ पर जो टैमरिंड सीड्स है, मतलब जो इमली के बीज हैं, उसकी जो डिमांड है एकदम से इंक्रीज हो जाती है, बढ़ जाती है मार्केट में। I used to collect the seeds and sell them to a provision shop on Mosque Street. तो यहाँ पर जो वो बता रहे हैं कि मैंने जो है बहुत सारे जो टैमरिंड सीड्स है उसको इकट्ठा किया और उसको जाके सेल किया, बेचा। कहाँ पर? मॉस्क स्ट्रीट के पास में प्रोविजन शॉप यानी कि जो राशन की दुकान है वहां जाकर बेचता था। A day's collection would fetch me the princely sum of 1 आना। और यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं कि मुझे उसको सेल करने के बाद कंप्लीटली पूरे दिन में मेहनत करता था और मुझे 1 आना मिलता था। तो इट मीन्स 1 आना इक्वल टू 6 पैसे। तो यहाँ पर जैसे कि पहले जो है रुपीस वगैरह नहीं होते थे,
तो यहाँ पर देखो बताया हुआ है 1 आना एंड ओल्ड इंडियन कॉइन वर्थ अबाउट 6 पैसे। तो यहाँ पर 1 आना इक्वल टू 6 पैसे है। नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हियर प्रिंसली सम? मीन्स वेरी बिग और लार्ज अमाउंट, यानी कि बहुत ज्यादा पैसा, जिसको जेनरस अमाउंट बोला गया है। एंड नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हियर आयरनिक? आयरनिक मीन्स हियर अपोजिट। अब यहां पर जो है मेंशन किया गया है प्रिंसली अमाउंट, यानी कि बहुत ज्यादा पैसा है, बट ही गॉट ओनली 1 आना, यानी कि यहां पे प्रिंसली सम का जो उन्होंने बताया हुआ है, यानी कि बहुत ज्यादा अमाउंट, लेकिन पूरे डे में उनको कितना मिल रहा है? ओनली 1 आना। इट मीन्स अपोजिट। आयरनिक मीन्स हियर अपोजिट। My brother-in-law Jalaluddin would tell me stories about the war, which I would later attempt to trace in the headlines in Dinamani. Yes, what is the meaning of Dinamani here? It's a newspaper, Tamil daily newspaper. तो यहाँ पर जो उसके ब्रदर इन लॉ हैं, जिसका नाम जलालुद्दीन है, एपीजे अब्दुल कलाम का, वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर की स्टोरी सुनाते थे, जो फिर वो बाद में इस न्यूज़पेपर में हेडलाइंस में उस स्टोरी को या सर्च करते थे या देखते थे। Our area being isolated was completely unaffected by the war. और यहाँ पर ये बता रहे हैं, जैसे कि आपने पहले भी पढ़ा, जो रामेश्वरम था थोड़ा सा वो जो है दूर था, या थोड़ा सा जो है वहाँ पर पानी ज़्यादा था उस इलाके में, और वो थोड़ा सा कट ऑफ हम कह सकते हैं एरिया था। तो उसी को ये बता रहे हैं कि जो हमारा एरिया था वो थोड़ा आइसोलेटेड था, जहाँ हम रहते थे थोड़ा वो, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ आइसोलेटेड? लोनली और कट ऑफ, यानी कि थोड़ा सा हटकर, जिससे कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर था उसका कोई इफेक्ट वॉर का हमारे यहाँ तक नहीं पहुंच पा रहा था। बट soon India was forced to join the allied forces. अब यहाँ पर जो है इंडिया की जो आर्म फोर्सेस थी वो जाकर ज्वाइन हो जाती हैं allied forces में। What is the meaning of allied forces here? The armies of UK, USA and Russia during the Second World War. तो इनके साथ ये जो जितने भी कंट्रीज हैं, इनके साथ जाके जो इंडिया है, इंडिया की जो आर्म फोर्सेस है वो ज्वाइन करती है, दैट इज कॉल्ड एलाइड फोर्सेस। एंड समथिंग लाइक ए स्टेट ऑफ इमरजेंसी वाज डिक्लेयर्ड, और ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई कर्फ्यू लग गया है, या पूरी इमरजेंसी जो प्रिविलेज दी जाती है गवर्नमेंट के द्वारा वो पूरी कर्टेल कर दी गई थी।